हेलो दोस्तों, देखिए दादी गर्मी से बहुत परेशान हो रही होती हैं और ये घर की सारी आइसक्रीम खा जाती हैं और फिर भी इनकी गर्मी दूर नहीं होती, तो ये भैंस पे चिल्ला रही होती हैं। फिर भैंस भागते भागते शहर की ओर भागने लगती है और भागते भागते इस भैंस को एक तरबूज का ट्रक मिलता है और ये भैंस सारे तरबूज लेकर दादी की ओर चलने लगती है और फिर दादी के पास पहुंच जाती है और दादी को सारे तरबूज खिला देती है। फिर भी दादी की गर्मी शांत नहीं होती और जिससे की वजह से इस भैंस को बहुत दुख होता है। फिर ये भैंस दादी को एक फ्रिज के अंदर बंद कर देती है और देखते देखते ये दादी इस फ्रिज में जम जाती हैं, जिससे इस दादी की मौत हो जाती है और भैंस रोने लगती है। प्लीज एक लाइक